जिक्र हुजूर आ गए हैं, जगाओ जगाओ मुक़द्दर हुजूर आ गए हैं, जगाओ मुक़द्दर हुजूर आ गए हैं, जगाओ मुक़द्दर हुजूर आ गए। एक साथ मिलकर आगे से पीछे सभी हज़रात मिलकर पढ़िए, लेकिन सरकार की आमद आमद है, मेरे साथ पढ़िए। हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। और देखिए, गरीबो यतीमा के रोशन सहारे, गरीबो यतीमा के रोशन सहारे, गरीबो यतीमा के रोशन सहारे, गरीबो यतीमा से बाब जन्नत का खुलेगा, मुस्तफा के नाम से बाब जन्नत का खुलेगा, मुस्तफा के नाम से उसी को मौला बख्श देगा, मुस्तफा के नाम से। अब हज़रात मोहतरम, अब आपके समातों के हवाले शायर इस्लाम जनाब एजाज अंजुम से गुजारिश करूंगा कि आप हुजूर के आमद पर नाते कलाम होना है। हेलो हेलो चेक करो जिक्र सरवर हुजूर आ रहे हैं, करो जिक्र सरवर हुजूर आ रहे हैं। जितने भी आगे से पीछे जितने भी हज़रात हैं सभी मिलकर पढ़िए, हुजूर आ रहे हैं, हुजूर आ गए। करो जिक्र सरवर हुजूर आ गए हैं, करो जिक्र सरवर हुजूर आ रहे हैं, करो जिक्र सरवर जगाओ जगाओ मुक़द्दर हुजूर आ गए हैं, जगाओ मुक़द्दर हुजूर आ गए हैं। बोलो हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। करो जिक्र हुजूर आ गए हैं, जगाओ जगाओ मुक़द्दर हुजूर आ गए हैं, जगाओ मुक़द्दर हुजूर आ गए हैं, जगाओ मुक़द्दर हुजूर आ गए। एक साथ मिलकर आगे से पीछे सभी हज़रात मिलकर पढ़िए, लेकिन सरकार की आमद आमद है, मेरे साथ पढ़िए। हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। और देखिए, गरीबो यतीमा के रोशन सहारे, गरीबो यतीमा के रोशन सहारे, गरीबो यतीमा के
के रोशन सहारे गरीबों यतीमों महबूब तागर हुजूर आ गए हैं, वो महबूब तागर हुजूर आ गए हैं। सरकार की आमद, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, दिलदार की आमद, अबरार की आमद, अबरार की आमद, अतरार की आमद, अतरार की आमद, असरार की आमद, हुजूर की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, पुरनूर की आमद, सैयद की आमद, अहमद की आमद, ताहा की आमद, यासीन की आमद, बशीर की आमद, नजीर की आमद। प्यारे जोर से बोलो, सब मिलके बोलो, हाथ लहरा के बोलो, आका की आमद, दाता की आमद, महवा की आमद, मलजा की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, सैयद की आमद, अहमद की आमद, ताहा की आमद, यासीन की आमद। प्यारे जोर से बोलो, सब मिलके बोलो, पीछे वाले बोलो, सब मिलके बोलो, अरे जोर से बोलो, जोर से बोलो, फरमाना छोड़ो, हाथ लहरा के बोलो, आका की आमद, दाता की आमद, माँ बाप की आमद, मलजा की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, सैयद की आमद, अहमद की आमद, ताहा की आमद, यासीन की आमद, बशीर की आमद, नजीर की आमद, नाजीर की आमद, नाईम की आमद, रशीद की आमद, महबूब की आमद, मतलूब की आमद, मकसूद की आमद, मरगूब की आमद। प्यारे दोस्त बोलो, तब मिल के बोलो, अरे ऊंचा बोलो, तो झूम के बोलो, अरे बस्ती में बोलो, आका की आमद, दाता की आमद, माँ बाप की आमद, मलजा की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, सैयद की आमद, अहमद की आमद, ताहा की आमद, यासीन की आमद, बशीर की आमद, बशीर की आमद, नज़ीर की आमद, नज़ीर की आमद, नईम की आमद। प्यारे जोर से बोलो, ये ऊंचा बोलो, सब मिल के बोलो, सब मिल के बोलो, सब मिल के बोलो। ऐ गाड़ी जमीन पे, गाड़ी पीछे, गाड़ी पीछे, पीछे चलाओगे, आदमी का आगे बने दो, गाड़ी पीछे, सबसे पीछे, गाड़ी पीछे बिल्कुल। जो भी गाड़ी वाले हैं वो पीछे रहेंगे, टेम्पो वाले, मोटरसाइकिल वाले सब पीछे रहेंगे। और एक रास्ता छोड़ दीजिए, एक साइड छोड़ दीजिए, एक तरफ छोड़ दीजिए, और फैल फैल के आइए, फैल फैल के, फैल फैल के आइए। और अदब का जो मकाम है उसी मकाम के दायरे में आप चलने की कोशिश करें, ताकि जुलूस मोहम्मदी के नाम पर किसी को कोई बदनाम न करे। अदब के नाम पर चलिए, ऐसा है बाबू, साइड में चलो, साइड में चलो, नीचे मत चलो, नीचे मत चलो, साइड में, रोड पे, रोड पे, नीचे मत चलो, साइड हो जाओ, साइड में चलो, तो फैल जाइए ना, फैल जाइए ना, फैल जाइए, पीछे हो जाइए, एक हाथ की दूरी पर, एक हाथ की दूरी पर, हाँ, एक हाथ की दूरी पर रहिए, हाँ, एक हाथ की दूरी पर, फैल जाइए, फैल जाइए। और शायर इस्लाम एजाज अब्दुल साहब बेहतरीन अंदाज में पढ़ रहे हैं, आप लोग बगैर तमाम कुर्बान। हेलो हेलो
ये बहुत बड़ी खुशी की बात है कि मुकम्मल पूरे इलाके में जिला कटिहार का ये अलग हिस्सा है। हर साल की तरह इस साल भी पैदल जुलूस और हर साल और अल्हम्दुलिल्लाह कुरोम बलिया सालमारी मतलब जितने भी है सरजमीन कलदासपुर से ये लोग देखा देखी करते हुए धीरे धीरे जगने लगा। अल्लाह का बहुत बड़ा करम हुआ कि हर गांव से अब जुलूस निकलने लगा और पैदल जुलूस जो मियार पहले से था वही मियार आज भी है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं दुआ करता हूँ जनाब मुजाहिद हुसैन साहब नाजिम आला अल्लाह इनकी उम्र में रिस्क में बरकत अता फरमाए और इनके जितने भी कारवान कमेटी है जितने भी है सबकी उम्र में रिस्क में बरकत अता फरमाए। आमीन आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ना बात भी आए तो बताओगे ना, बात आ रहा है क्या बताना। लब पे सल्ले अला के तराने, लब पे सल्ले अला, लब पे सल्ले अला के तराने अश्क आँखों में आए हुए हैं। लब पे सल्ले अला के तराने अश्क आँखों में आए हुए हैं। लब पे सल्ले अला के तराने अश्क आँखों में आए हुए हैं, अश्क आँखों में आए हुए हैं। ये हवा ये फिजा, ये हवा ये फिजा, ये हवा ये फिजा कह रही है, ये हवा ये फिजा कह रही है क्या मेरे सरकार आए हुए हैं। ये हवा ये फिजा कह रही है मेरे सरकार आए हुए हैं। लब पे सल्ले अला के तराने तराने, लब पे सल्ले अला के तराने अश्क आँखों में आए हुए हैं। हवा ये फिजा कह रही है, ये हवा ये फिजा कह रही है मेरे सरकार आए हुए हैं। ये हवा ये फिजा कह रही है मेरे सरकार आए हुए हैं। और जिनकी खातिर ये आलम सजाया अर्श पर रब ने जिनको बुलाया, जिनको रब ने बुलाया, जिनकी खातिर ये आलम सजाया अर्श पर रब ने जिनको बुलाया, अर्श पर रब जिनको बुलाया, अर्श पर रब ने जिनको बुलाया। हलीमा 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 ये तेरा मुक़द्दर है, हलीमा ये तेरा मुक़द्दर है, वो तेरे घर में आए हुए हैं। हलीमा तेरा ये मुक़द्दर है, वो तेरे घर में आए हुए हैं। और बतौर खास नाजिम साहब के हवाले से और मेरे उस्ताद ज़मान साली साहब के हवाले से देखिए। झुक रहा है फलक भी ज़मीन भी, ऐसी चौखट न देखी कहीं भी। झुक रहा है फलक भी ज़मीन भी, ऐसी चौखट न देखी कहीं भी। झुक रहा है फलक भी ज़मीन भी, ऐसी चौखट न देखी कहीं भी, ऐसी चौखट न देखी कहीं भी। जिस जगह जिब्राईल अमीर भी, जिस जगह जिब्राईल अमीर, जिस जगह जिब्राईल अमीर अपनी गर्दन झुलाए हुए हैं, जिस
अमीर अपने गर्दन झुकाए हुए हैं। ये हवा ये फिजा कह रही है, सभी मिलकर पढ़िए, मेरे सरकार आए हुए हैं, मेरे सरकार आए हुए हैं। आशिक रसूल के हवाले से, जो आशिक रसूल है उनके हवाले से देखिए, आज पूरी हुई दिल की हसरा, जी भर के करनों से यारा, क्यों न जी भर के करनों से यारा, आज पूरी हुई दिल की हसरा, क्यों न जी भर के करनों से यारा, क्यों न जी भर के करनों से यारा। कब्र में कब्र में कब्र में कब्र में कब्र में ऐ फरिश्ते न आना, कब्र में ऐ फरिश्ते न आना, मेरे सरकार आए हुए हैं। कब्र में ऐ फरिश्ते न आना, मेरे सरकार आए हुए हैं। कब्र में फरिश्तों का आना, मेरे सरकार आए हुए हैं। ये हवाले फिजा कह रही है, मेरे सरकार आए हुए हैं। तो नशोते पैदा जाना, जाते पैदा जाना, नज़ीर कभी नजर मेरे तो नाशुद पैदा जाना, जगराज को ताज तेरे से सो, जगराज को ताज तेरे से सो, है तुझको शहीदों से जाना, लंबिया नज़ीर कभी नजर नज़ीर तो कभी नजर न, इसलिए गुना सो के पैदा जाना, मेरे तो नशे के पैदा जाना, जगराज को ताज तोरे सो, जगराज को ताज तोरे सो, है तुझको शहीदों मेरा जाना, जगराज को ताज तोरे से सो, है तुझको शहीदों मेरा जाना।